गाइस अगर आप अंडर 10,000 एक वैक्यूम क्लीनर ढूंढ रहे हो तो यूरेका फोर्ब्स की तरफ से इस बैगलेस वैक्यूम क्लीनर को जरूर चेक कीजिए। 1600 वाट का यह वैक्यूम क्लीनर है और 21 किलो पास्कल सक्शन पावर के साथ ये आता है, जिसे आप अपने जरूरत के अनुसार एडजस्ट कर सकते हो। इसके साथ ये एक्सेसरीज आपको प्रोवाइड किया जाता है। घर का कोना कोना आप इससे साफ कर सकते हो और घर के सीलिंग को भी आप आसानी से इससे साफ कर सकते हो। फिलहाल ये 8,499 रुपीज में अवेलेबल है। नीचे कमेंट सेक्शन में इसका ऑथोराइज लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिया है, आप वहां से अवेलेबल ऑफर्स चेक कर सकते हो। और गाइस यूरेका फोर्ब्स की तरफ से और एक वैक्यूम क्लीनर है जो 1200 वाट मोटर पावर और 17 किलो पास्कल सक्शन कैपेसिटी के साथ आता है। यह सिर्फ और सिर्फ 3,899 रुपीज में अवेलेबल है। इसका भी लिंक मैंने पिन कमेंट में दे दिया है, डोंट फॉरगेट टू चेक इट आउट।